हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आशा करते हैं अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों को कुछ ड्राई सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो कि फर्स्ट नंबर पे है बेनाड्रिल। इसका फार्मूला नेम है डाइफेनहाइड्रेमाइन हाइड्रोक्लोराइड एंड अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट एंड मेंथोल। ये दोस्तों एंटी एलर्जी, सर्दी जुकाम, सूखी खांसी के लिए काम करता है। इसको दोस्तों 10 ml 2 से 3 बार ले सकते हैं। सेकंड नंबर पे आता है दोस्तों जीडेक्स। इसका फार्मूला नेम है डेक्स्ट्रोमेथर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनिरेमाइन मैलिट। ये भी दोस्तों सूखी खांसी के लिए काम करता है। इसका भी डोज दोस्तों एडल्ट में 10 ml 2 से 3 बार ले सकते हैं। वैसे पे दोस्तों कोई भी दवा डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही लेना चाहिए। तो दोस्तों थर्ड नंबर पे आता है मैकबेरी। इसका भी फार्मूला नेम है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड अम्ब्रोक्सोल क्लोरफेनिरेमाइन मैलिट एंड फेनेलेफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड। ये भी दोस्तों सूखी खांसी के लिए काम करता है। इसका भी डोज दोस्तों 10 ml 2 से 3 बार ले सकते हैं। अब नेक्स्ट आता है दोस्तों फेंसिडिल DX। इसका फार्मूला नेम है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथर्फेन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनिरेमाइन मैलिट। ये भी दोस्तों सूखी खांसी के लिए काम करता है। इसका भी डोज दोस्तों 10 ml दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। लास्ट नंबर पे आते हैं दोस्तों ग्रिलिंगटस। इसका भी फार्मूला नेम है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड क्लोरफेनिरेमाइन मैलिट एंड गुआइफेनेसन एंड अमोनियम क्लोराइड। ये भी दोस्तों ड्राई कफ सूखी खांसी के लिए ही काम करता है। इसका भी डोज दोस्तों 10 ml दिन में 2 से 3 बार है। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स।